like a Hellcat. हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है दिस गेम जोन में। ये रही मेरी गोल्डन मिराडो। कहाँ मिली आपको बताता हूँ, और इसका एक ही लोकेशन है। जी हाँ, हसींडा के ये डी के नीचे वाले घर में। ये देखिए, पूरे मैप में हमें एक ही कार मिलेगी और इसी जगह पे मिलेगी। इसी रहने के लिए बहुत सारे एनिमीज आएंगे। देखिएगा मेरे सामने कितने एनिमीज आते हैं। जी हाँ, हम उतरने वाले हैं अब। और एक छोटा सा गैरेज है साइड में, इसमें है। जैसे ही उतरा मैं सीधा गैरेज में घुसा और एक कार लेकर निकल गया मेरे सीधा जूम। एनिमीज पीछे ही रह गए और खुदे चलाते रह गए और मैं शॉर्टकट से निकल गया बाहर। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पे हमेशा मिलेगी ये हसीना पे, और पूरे मैप में एक ही कार मिलती है। इसका लुक एकदम फैंटास्टिक है। और ये रोड पे आ गई है। इसकी हाई स्पीड आएगी 140। जी हाँ, इसकी टॉप स्पीड 140 है। इस प्रकार से आप भी हमेशा आगे ले सकते हैं यहाँ से हसीना। तो नेक्स्ट ट्रिप बताता हूँ मेरी अब। वेंडिंग मशीन्स के बारे में, जो कहाँ मिलेगी हमें। वेंडिंग मशीन्स आके लॉस एंजल्स में सबसे पहले बता देता हूँ कहाँ मिलेगी। मैंने कुछ फास्ट फॉरवर्ड कर दिया है, वीडियो शॉर्ट में बने। लॉस लियोन्स में हमें ये बड़ी बिल्डिंग्स देखनी है और नीचे ब्लू कलर का रहेगा। तो इस टाइप की बिल्डिंग्स में हमें अक्सर मिलेगी वेंडिंग मशीन्स। जी हाँ, ये बात। तो सबसे पहले एक एनर्जी ड्रिंक मिली, कुछ देर में एक और मिली। इस बार मुझे 4 मिली एक साथ। तो जब ये लाइट ब्लिंक करती है तब उस समय मिलती है एनर्जी ड्रिंक या फिर पेन किलर। तो नेक्स्ट लोकेशन है कार्डो में। मेन लोकेशन में बता देता हूँ मैं, ऐसे जैसे कि सैन मार्टिन हो गया, लॉस लियोन्स है, पिकाडो में हमें ये सेम रेड कलर की बिल्डिंग में कैसीनो में मिल जाएगा। प्लस ये ब्लू कलर की बिल्डिंग्स में भी मिलेगी हमें। दोनों बता देता हूँ आपको। तो ब्लू वाली बड़ी बिल्डिंग में मिलेगी, जैसे कि मैंने कहा था। ये देखिए, और ये वाला कैसीनो में ये आगे का भाग है। मैं पीछे के गेट से घुसा था, बता देता हूँ। आगे ये पीछे का गेट। तो इसमें यहाँ फर्स्ट फ्लोर में भी है ना, ग्राउंड फ्लोर में भी मिल जाएगी आपको। ये